फाइनली मुझे एक ऐसी वेबसाइट मिल गई है जहां तुम अपने पीसी का लुक 3D में देख सकते हो, वो भी बिल्ड करने से पहले। और सबसे मजे की बात, यहाँ पर तुम अपने पीसी की परफॉर्मेंस और पावर कंजप्शन भी चेक कर सकते हो। वेबसाइट का नाम अभी थोड़ी देर में बताता हूँ, पहले समझ लो कि यूज कैसे करना है। जब तुम वेबसाइट पे आओगे तो कुछ ऐसा इंटरफेस दिखेगा। बस स्टार्ट बटन पे क्लिक करो और एक एक करके अपने सारे कंपोनेंट्स को ऐड करते जाओ। और क्रेजी पार्ट, साथ साथ तुम अपने पीसी को बिल्ड होते हुए भी देख सकते हो। लेकिन एक चीज का ध्यान रखना, कंपोनेंट सेलेक्ट करते समय 3D ऑप्शन को ऑन कर लेना, ताकि तुम्हें 3D कंपेटिबल प्रोडक्ट्स ही शो हो। और जब तुम अपने सारे प्रोडक्ट को ऐड कर लोगे तो तुम यहाँ पर क्लिक करके अपने पीसी की परफॉर्मेंस को चेक कर सकते हो और यहाँ पर क्लिक करके अपने पीसी का पावर कंजप्शन चेक कर सकते हो। है ना कमाल की चीज। अगर तुम्हें भी अपने पीसी को बिल्ड करने से पहले 3D में देखना है तो फॉलो करके कमेंट करो पीसी।